हेलो गाइस, तो आज हमने बनाया है सिक्योरिटी अलार्म। आइए इसका प्रैक्टिकल करते हैं, देखते हैं प्रोजेक्ट कैसा बना है। अभी आप देखेंगे जैसे ही इसके अंदर से एंटर होंगे वैसे ही एक अलार्म की आवाज़ आएगी और यहाँ पे एक लाइट जलेगी हरे कलर की। तो आपको ये प्रोजेक्ट कैसा लगा, कमेंट करिए, शेयर करिए, बताइएगा।